हेलो प्यारे प्यारे बच्चों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ और भी बहुत ही प्यारे प्यारे व्हीकल टॉय। और जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है एक एलिफेंट और इसका ग्रीन कलर है। ओह, और इसके कान भी कैसे हिलते हैं। यहाँ पर इसके पेट में छोटी छोटी सी बॉल्स बनी हुई हैं और इसके पेट में है। तो चलो हम अपने एलिफेंट को चलाते हैं। ये और यहाँ पर है हमारे पास बहुत ही प्यारा प्यारा हेलीकॉप्टर। ये हमारा हेलीकॉप्टर ऐसे उड़ता है और यहाँ पर इसके एक पीछे डोरी है, यहाँ से खींचने पे ये हेलीकॉप्टर उड़ता है। वाह वाह, वेरी नाइस, मजा आ गया। और यहाँ पर है हमारी प्यारी सी स्कूटी। ये तो बहुत ज्यादा अच्छी है। वाह, चलो हम अपनी स्कूटी को चलाते हैं। ये और यहाँ पर आ गई है हमारी ये एम्बुलेंस। तो चलो हम अपनी एम्बुलेंस को लेके चलते हैं। ये वाह, मजा आ गया। और यहाँ पर है छोटा सा मिनी डंपर और यहाँ पर इसकी छोटी सी एक ट्रॉली बनी हुई है। और ये देखो, डंपर ने यहाँ पे कैप भी ओढ़ा हुआ है। तो चलो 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 जल्दी से हम काम करने जा रहे हैं। वाह वाह, वेरी नाइस। और यहाँ आ गई है हमारी ये प्यारी प्यारी सी जेसीबी। ये आप लोगों ने तो हमारी जेसीबी को देखा होगा। तो चलो जेसीबी, ये कितनी अच्छी है। वाह, ये है जेसीबी टॉय और यहाँ से जेसीबी से खुदाई करते हैं। वाह, मजा आ गया, वेरी नाइस। चलो चलो जेसीबी। ये और ये देखो, ये है डोरेमोन, ये है एलिफेंट और ये है हेलो किटी। तो चलो जल्दी जल्दी से हाय बोलो डोरेमोन। हेलो। ये और इसे भी हम बजाते हैं। चलो बजाओ भाई। और इसमें चाबी नहीं भरी गई है। चलो हेलो किटी को भी बजाते हैं। ये तीनों यहाँ पर ड्रम बजा रहे हैं। वाह, मजा आ गया, वेरी नाइस। और यहाँ पे आ गया हमारा प्यारा सा एलिफेंट और यहाँ पर इसके एक बॉल है। वाह, और ये ऐसे बजती है। चलो एलिफेंट को चलाते हैं। ये वाह। और ये देखो, ये क्या है। ये तो एक हल है, ये तो एक ट्रैक्टर है और यहाँ पर इससे खेत की खुदाई की जाती है। तो चलो हमारे प्यारे प्यारे ट्रैक्टर। ये और ये देखो बच्चों, ये है एक मिनी ट्रक। तो चलो हम इस ट्रक को लेके चलते हैं। ये और हमारा ट्रक जा रहा है। यहाँ पर हमारी ऑटो रिक्शा आ गई है। चलो ऑटो रिक्शा वाले भैया, चलो। ये है हमारा ई रिक्शा। ये और ये है हमारा हेलीकॉप्टर। ये और ये देखो बच्चों, ये है हमारा एरोप्लेन। ये एरोप्लेन हमारा बहुत तेज चलता है। ये और ये देखो कौन आया है। ये है एक हमारी प्यारी सी डक। हटो हटो बच्चों, डक आ रही है। चलो चलो, ये हमारी डक चलेगी। ये और ये देखो हमारी जेसीबी। वाओ, ये तो जेसीबी बहुत अच्छी है। यहाँ पर इसके कितने प्यारे प्यारे पहिए लगे हुए हैं और ये ऑरेंज कलर की है। चलो जेसीबी। ये वाओ, वेरी नाइस, मजा आ गया। तो प्यारे प्यारे बच्चों, आपको ये मिनी व्हीकल्स टॉय कैसे लगे मुझे जरूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं और भी अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे टॉय के साथ। तब तक के लिए अपने ख्याल रखें। बाय।